तो गाइस फाइनली पहुंच चुके हैं हम लोग पहाड़, और कुछ इस प्रकार का सीन है जो कि काफ़ी मज़ेदार है। कुछ टाइम पहले भी हम लोग आए। गाइस देख सकते हो ये जगह है नहाने का। जो कि काफ़ी खतरनाक है। और ये राजझरना कहीं से पूरा ये आगे से नहीं रहे। हाँ तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ तक चेक करो गाइस हम लोग। वापस जा रहे हैं। देख सकते हो इस जगह की